हेलो दोस्तों, आज हम बनाना सीखेंगे गिलोय की बेल से कैसे काढ़ा बनाया जाता है। आप देख सकते हो मेरे हाथ में गिलोय के तना है। इससे हम बनाएंगे गिलोय का काढ़ा। गिलोय के काढ़े के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, उसमें से कुछ फ़ायदे मैं आपको बताऊंगी। जैसे कि में से पहला फ़ायदा यह इम्यून बूस्टर है। इससे जो हमारी रोग प्रतिरोध क्षमता होती है, जो रोगों से लड़ने की शक्ति होती है, उसको बढ़ाने में मदद करता है। दूसरी यह है कि यह खांसी, जुखाम, बुखार में गिलोय जो ये काढ़ा होता है बहुत ही फायदेमंद होता है। तीसरा फायदा यह होता है WBC वाइट ब्लड सेल कम हो जाते हैं तो उनको इंक्रीज करने में गिलोय का काढ़ा बहुत फायदेमंद होता है। मैं आपको और भी इसका फ़ायदे बताना चाहूँगी। अब जैसे सर्दियों का मौसम है तो इसमें खांसी, जुखाम, बुखार होता है, तो जुखाम और खांसी में इसमें कुछ और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं गिलोय के काढ़े में बनाते टाइम। जैसे तुलसी के पत्ते हो गए, हल्दी हो गया, अदरक हो गए, तो इन तीनों चीज़ों को हम ऐड कर सकते हैं। इससे हमारा काढ़ा और भी इफ़ेक्टिव होगा। तो गिलोय के जो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, इसे हेल्दी पर्सन जिसको कोई भी बीमारी नहीं है वह भी पी सकता है। गिलोय का जो काढ़ा होता है इसको कोई भी किसी भी एज के पर्सन, कोई भी व्यक्ति से पी सकता है, बच्चा पी सकता है, सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। मैं इसमें और भी चीज़ें ऐड करना चाहती हूँ। अगर किसी भी इंसान की WBC डिक्रीज हो जाती हैं, उसको इंक्रीज करने के लिए गिलोय का काढ़ा फ़ायदेमंद है। और इसके साथ हम जो पपीते के पत्ते होते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। दोनों का काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। WBC को इंक्रीज करने के लिए बकरी का दूध भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, गिलोय की बेल है जो हमारे आसपास कहीं भी आसानी से प्राप्त हो जाती है। अगर यह आसपास नहीं मिलती तो आप पतंजलि के स्टोर से पाउडर फॉर्म में गिलोय का काढ़ा ले सकते हैं या फिर ऑनलाइन अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट से मंगवा सकते हैं। और इसको उगाना बहुत ही आसान है। इसकी स्टेम को हम लगा सकते हैं और यह बहुत जल्दी ग्रो करती है। चलो दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि गिलोय की बेल का ये काढ़ा कैसे बनता है। तो इसको पहले हम क्रश कर लेंगे, अच्छे से पीस लेंगे थोड़ा सा। फिर इसके बाद हम गर्म पानी करेंगे, गर्म पानी के अंदर उसको डाल देंगे। इसको हम धीमी आंच पर उबलना छोड़ देंगे थोड़े टाइम के लिए। जब पानी आधा हो जाएगा उबलकर, इसका रस अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो ये काढ़ा तैयार हो जाएगा। दोस्तों, अभी मैंने पानी गर्म करने रख दिया है और इसके साथ हम इसको गिलोय की बेल को हम अच्छे से क्रश कर लेते हैं, अच्छे से कूट लेते हैं, फिर इसके अंदर डाल देंगे। दोस्तों, अभी मैं इसको क्रश कर लेती हूँ गिलोय की बेल को अच्छे से, जिससे कि इसका ये जो रस है पानी में अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए, घुल जाए। दोस्तों, अब मैं इसमें अदरक और ऐड कर रही हूँ। अदरक के दो और फायदे हैं, यह खांसी को ठीक करता है और गले को भी साफ करता है। अब मैं इसके छोटे छोटे पीस करके कट कर लूँगी और फिर इसको अच्छे से कूट लूँगी। देखो दोस्तों, ये बहुत अच्छे से पीस चुका है, बहुत अच्छे से मैंने क्रश कर दिया इसको। इसमें तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं और अब अदरक डाल रही हूँ। हाफ स्पून हल्दी और ऐड कर देते हैं। दोस्तों, इसमें 4 चीज़ें ऐड कर दी गई हैं, गिलोय, तुलसी के पत्ते, अदरक और हल्दी। इनके चारों के फ़ायदे बहुत होते हैं। सर्दियों में ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तुलसी इम्यून बूस्टर का काम करती है। अदरक खांसी, जुखाम, गले को साफ करने में बहुत मदद करता है। तुलसी के पत्ते भी खांसी जुखाम में बहुत ही सहायता करते हैं।
और हल्दी एंटीबायोटिक होती है, ये बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने में हेल्प करती है। ग्लोई इम्यून बूस्टर है, यह WBC इंक्रीज करने में भी हेल्प करती है। चारों के मिक्सचर से ये काढ़ा बहुत ही अच्छा बन जाता है। सर्दियों में खांसी जुकाम बुखार सब में ये बहुत अच्छे से रिकवर करता है, ठीक करने में हमारी सहायता करता है। दोस्तों कुछ देर हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं बॉयल होने के लिए, धीमी आंच पर पकने के लिए। जब ये पानी हाफ हो जाएगा, थोड़ा सा बच जाएगा, तब ये काढ़ा तैयार हो जाएगा। दोस्तों काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है, अब हम इसको छान लेंगे। दोस्तों अभी हमारा काढ़ा रेडी है।